हेलो फ्रेंड्स, अमृता किचन में आपका स्वागत है। और आज हम बनाने जा रहे हैं जोशांदा। जैसे कि सर्दियां शुरू हो गई हैं तो आपने सुना होगा, घर के बड़े लोग जो होते हैं वो बोलते हैं कि आप काढ़ा बना के पियो घर में। तो हम लोग आज आपके सामने जोशांदा बना के दिखा रहे हैं, जो कि सर्दी, खांसी, जुकाम, कफ में ये बहुत फ़ायदेमंद होता है और आप इसको आराम से घर पे बना सकते हैं। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। यहाँ पे जो हम आपको ये पैकेट दिखा रहे हैं, ये आपको केमिस्ट के दुकान से ही लेना है। और इसमें लिखा हुआ है सर्दी खांसी का इलाज। तो कोई भी पुरानी से पुरानी खांसी होती है तो उस पर भी आपको प्रॉपर तरीके से आपको इसका बेनिफिट मिलेगा। और साथ ही साथ ये इसका जो प्राइस है मार्केट में वो आपको 35 से 40 के बीच में ही मिलेगा। तो केमिस्ट के दुकान से ही इसको लीजिएगा और ये देख लीजिएगा कि उस पर हमदर्द का जोशांदा ही लेना है आपको। हमने हाफ पैकेट यहाँ पे लिया है। जो एक पैकेट है वो 2 लोगों के लिए क्वांटिटी के अकॉर्डिंग बनेगा। हम यहाँ पे 1 पर्सन के लिए बना रहे हैं तो इसीलिए हमने यहाँ पे आधा पैकेट ही लिया है। ठीक है। इसके बाद हम यहाँ पे लिया है हमने 1 गिलास पानी, जो अप्रॉक्सीमेट जो होगा वो 300 मिलीलीटर तक का होगा। अब देखिए इसको बनाने की विधि। हमने एक फ्राई पैन लिया है, गैस ऑन करेंगे और उसमें हम 1 गिलास ये पानी डाल देंगे। ये हमने जो आधा पैकेट जोशांदे का, जो देखिए इस तरह से जड़ी बूटियों टाइप का दिखता है, ये हम इसमें डाल देंगे। ये पैकेट के हिसाब से, पैकेट में ये पूरा जो क्वांटिटी आती है वो 2 पर्सन के लिए, जैसे मैंने आपको बताया है। तो इसमें कुछ गुठलियाँ भी आती हैं जैसे कि जो इसमें यूज़ होती हैं, तो वो हमने बारीक बारीक कूट लेनी है, जिससे कि उसका प्रॉपर अर्क जो है वो आपको जोशांदा में मिल पाए। तो उसको आप इक्वल करके कूट लीजिएगा। और अगर आप 2 लोगों के लिए बना रहे हैं तो आप 2 गिलास पानी लेंगे और पूरा का पूरा पैकेट उसमें डाल देंगे। और अगर आप 1 पर्सन के लिए बना रहे हैं तो आप आधा पैकेट लेंगे और 1 गिलास पानी में डाल देंगे। इसको आपको मिनिमम 20 से 25 मिनट तक बिल्कुल मध्यम आंच पे इसको पकाना है, जिससे कि प्रॉपर पकने के बाद इसका जो असर है वो काढ़े में आ पाए। तो इसको आपको पकने देना है 20 से 25 मिनट तक मध्यम आंच पर। और इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो आप इसको रेगुलर बेसिस पे सर्दियों में, या कभी खांसी, कफ या सर्दी की शिकायत होती है तो आप इसको अपने घर में बनाकर इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसको हम पकने देंगे 20 से 25 मिनट तक, जिससे कि इसका जो असली असर है वो पानी में आ जाए और आप इस काढ़े को पीकर अपनी पुरानी से पुरानी खांसी, सर्दी, जुकाम से राहत पा पाएँ। अभी देखिए सिर्फ 10 मिनट हुए हैं और हम, जैसे मैंने बताया था आपको कि मिनिमम हुआ 20 से 25 मिनट तक इसको धीमी आंच पे अच्छी तरह खौलाना है। तो अभी 10 मिनट हुए हैं तो कुछ ऐसा दिख रहा है। ये पानी देखिए, पानी ने रंग ले लिया है पूरा। और इसी तरह से हमें 15 मिनट तक और खुलाना है, जब तक कि ये जो है, जैसे हमने 1 गिलास पानी डाला है तो ये 1/3 ना रह जाए। मीन्स कि जो आधा कप है उतना बचना चाहिए। तो हमने जितना पानी लिया है उस अकॉर्डिंग अगर हम इसे 25 मिनट तक अच्छी तरह पकाते हैं तो ये आखिर में हमारा आधा कप ही बचेगा। तो वो हमें पीना होगा। तो उसके लिए हमें 15 मिनट और वेट करना पड़ेगा, ताकि ये अच्छी तरह इसका रस जो है वो पानी में आ जाए और वो हमें अच्छी तरह से असर कर पाए। तो वेट करते हैं नेक्स्ट 15 मिनट्स का। इसको ढक के नहीं बनाइएगा, इसको ऐसे ओपन ही बनाइएगा। जोशांदा जो है, जो हमने पानी में डाला था, वो हमारा 25 मिनट तक प्रॉपर पक चुका है। आप देखिए अब कितनी कम क्वांटिटी रह गई है इसमें। तो अब हम इसको छान लेंगे और इसे कप में ट्रांसफ़र कर देंगे। इसे गैस बंद करते हैं और इसे कप में डालेंगे। देखिए हमने 1 गिलास डाला था और अभी इतनी क्वांटिटी इसकी बची है। हमारा आधा कप बचा है ये हम इसको पी लेंगे। और ये जो ये मसाला है, देखिए ये जो है इसको दोबारा यूज़ नहीं करना है,
इसको आप फेंक देंगे डस्टबिन में। अगेन आप इसको यूज़ नहीं करेंगे बिकॉज इसका ऑलरेडी सारा अर्क निकल चुका है, तो इसको यूज़ भी करेंगे तो वो आपके लिए बेनिफिशियल नहीं होगा। ये एक ही बार आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, तो ईज़िली आप इसको घर पे बना सकते हैं डेली बेसिस पर और अपने फैमिली मेम्बर्स को दे सकते हैं इनकेस कोई भी खांसी सर्दी जुकाम की कोई प्रॉब्लम आती है तो। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, जिससे कि आने वाले हर एक नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि जिनको भी ज़रूरत होगी वो हमारी वीडियो को देखकर इसका बेनिफिट ले पाएंगे। तो आपको जैसे मैंने बताया था स्टार्टिंग में ही कि आपको ये हमदर्द का जो शानदार लेना है, हम बार बार आपको सिर्फ इसीलिए ये पेपर दिखा रहे हैं, ये इसका कवर दिखा रहे हैं ताकि आप कोई भी गलत चीज़ ना ले लें। तो आपको हमदर्द का जो शानदार ही लेना है, जो कि आपको केमिस्ट से लेना है, और इसका जो प्राइस है वो 35 to 40 रुपीज़ के बिटवीन ही आएगा आपके रेट के अकॉर्डिंग। और एक पैकेट में आप 2 लोगों की क्वांटिटी के अकॉर्डिंग इसको बना सकते हैं। थैंक यू दोस्तों।